क्या आपको साउंड इफेक्ट्स चाहिए? तो मैं आपको साउंड इफेक्ट्स दूंगा, वो भी फ्री में। सबसे पहले आपको क्या करना होगा? सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र पर क्लिक करना होगा। आपको क्रोम ब्राउज़र पर क्लिक करने के बाद सर्च करना होगा मिक्स किट। सर्च करने के बाद साउंड इफेक्ट्स पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यह 3000 के ज़्यादा साउंड इफेक्ट्स है, वो भी आपको फ्री में मिल जाएगा। आपको यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद डाउनलोड कर लेना होगा। मैं आपको सुना देता हूँ। अब यहाँ सर्च भी कर सकते हो, जैसे मैं सर्च कर रही हूँ फानी। जैसा कि मैं यहाँ सर्च कर रही हूँ इमरजेंसी। ये देख लो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो, तो आप वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को।